आप कुछ भी करा लो ये नहीं जाता. तो वन आई रिग्रेट द मोस्ट, वो बाल वापस भी आएंगे दुगनी तरीके से वापस आएंगे. इट पेन्स सो मच. ओ माय गॉड, मेरी जान निकली. सो स्माइल वाज माय फेवरेट फीचर. सो आई वाज फीलिंग सो बैड कि ये एक्ने मार्क्स ठीक कराने के चक्कर में मेरी स्माइल खराब हो गई. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For this video, I've sat down to share with you all. I'm going to spill all of the tea ki maine aaj tak apni skin pe kaun se sare skin treatments kara rakhe hai and do I actually recommend them or have they been regretful? Agar aap bhi ye sare skin treatment ke videos dekh ke sochte ho ki wow, agar mere paas itna paisa hota to main bhi apni skin mein dalti and I would do all of these expensive skin treatments like I used to think as a teenager, then you need to watch this video because I'm about to spill so much tea on all my experiences and why I did what I did and you know kya mera honest feedback raha hai and all of this. This video is absolutely not sponsored by any brand, any dermat whatsoever. Main khud ye sari jagahon pe apna paisa deke gayi hu aur jitne bhi mere learnings, lessons, recommendations, regrets the sare khud ke ye khud ki skin pe experiment kiya. Aap logo ke sath isliye share kar rahi hu kyunki main khud jab you know teenager thi meri skin itni zyada kharab thi. मेरी स्किन अभी भी इफ यू सी आफ्टर ईटिंग सो हेल्दी एंड ऑल माय लाइफस्टाइल चेंजेस एंड एवरीथिंग दैट आई डू एंड हैव डन, स्किन इज समथिंग दैट इज एन एवर इवॉल्विंग ऑर्गेन और हमेशा बदलती रहती है. और मेरी बॉडी में तो मैंने समझ ही लिया है कि मेरी बॉडी को जब भी स्ट्रेस होता है या कुछ भी होता है वो स्किन पे दिख के आता है. एंड आई हैव हैड रियली बैड स्किन एज अ टीनेजर जिसने मेरी कॉन्फिडेंस को भी बहुत अफेक्ट किया था एज अ टीनेजर. एंड मैंने हमेशा से सोच के रखा था जिस दिन मैं अमीर बन जाऊंगी ना, मेरे पास पैसा आएगा, मैं उससे स्किन ट्रीटमेंट्स कराऊंगी, महंगे सारे स्किन ट्रीटमेंट्स कराऊंगी. दैट वाज माय बिगेस्ट ड्रीम कि जितने एक्ने है सब चले जाएंगे, एक्ने मार्क्स में सब हटा दूंगी. विद दैट उम्मीद आई हैड गॉन विद सो मच एक्सपेक्टेशन इनटू दी स्किन ट्रीटमेंट्स एंड not everything has performed. So if you want to see the real tea, then continue watching. But if it's the first time you've come onto my channel, then hi, I'm Sarah. I make unfiltered beauty and lifestyle content here on YouTube. Take a moment, hit that subscribe button, join the Sarah squad. I'm sure you'll love it here. And also don't forget to hit the bell icon right next to it so every time I upload a video, you get notified. And with that, we can dive straight into this. All right, first things first, I have an acne prone oily skin type, okay? Pehle meri skin type puri tarike se bahut oily hua karti thi. Pehle means like college days when I was somewhere between 16-year-old, 17-year-old, 18, till all the way till 21, I can say ki meri ekdam excessively oily skin type thi. After 21, I got into skincare properly. And jab se maine skincare karne lagi hu, my skin is now balanced and mujhe itna oil secretion nahi hota pehle jaisa. Skincare actually makes a lot of difference, which is why I still keep using, promoting and making my skincare videos. Because jo aap roz ke roz karoge na aapke skincare routine mein, morning ya night, wo chahe 2 step ho, 5 step ho, 11 स्टेप हो, वो ही डिफरेंस क्रिएट करेगा. द स्किन ट्रीटमेंट इज लाइक योर सर्जरी, यू नो इट्स लाइक आपकी हड्डी टूट गई, अगर आपने सर्जरी कराया तो आपकी हड्डी जुड़ जाएगी, बट उसके बाद फिजियोथेरेपी नहीं लिया तो आप चल नहीं पाओगे. यू नीड टू कीप टेकिंग एंड मेंटेनिंग समथिंग दैट यू गेट डन. दैट मेंटेनेंस कम्स विद स्किन केयर. सो दैट्स व्हाट एंड व्हाई स्किन केयर इज गोइंग टू बी इंपॉर्टेंट इरिस्पेक्टिव कि आप कोई भी ट्रीटमेंट करा लो अपने चेहरे पे. अब मेरी एक्ने प्रोन स्किन टाइप है तो सबसे बड़ा कंसर्न, जब भी मैं कोई भी डॉक्टर के पास एक्ने वाली स्किन लेके जाती थी, फर्स्ट थिंग जो मेजॉरिटी ऑफ डॉक्टर्स ने मुझे सजेस्ट किया है इज अ केमिकल पील. नाउ केमिकल पील एट द क्लिनिक, आई हैव हैड माय गुड एक्सपीरियंसेस एंड बैड एक्सपीरियंसेस विद दिस. ओके, आई एम नॉट गोइंग टू नेम एनी क्लिनिक विद द बैड एक्सपीरियंस, आई डोंट वांट टू शेम एनीबॉडी. बट बेसिकली केमिकल पील तो आई फील लाइक सभी एक्ने प्रोन स्किन टाइप जिसने डर्मेटोलॉजिस्ट को विजिट किया होगा उसको ये रेकमेंड हुआ ही होगा. नाउ हाउ इज योर केमिकल पील एट द क्लिनिक डिफरेंट देन द केमिकल पील यू गेट एट होम? केमिकल पील यू कैन गेट डन इवन एट योर होम. यू कैन यूज दोज ordinary ka 10% AHA, BHA and all of those stronger peeling solutions and do a chemical peel ghar pe. So why would you go to a clinic and why would you get that done? Because certain acids in certain concentrations are not allowed to be used over the counter. Agar aap over the counter koi skincare brand se AHA, BHA solution kharidoge aise and you will start applying that to your skin regularly, you're going to damage your skin's barrier. Isse kya hoga? Aapko aur breakouts aayenge, aapki skin aur red ho jayegi, itni
इतनी कमजोर हो जाएगी कि यू विल नॉट बी एबल टू टेक एनी स्किन केयर प्रोडक्ट, विच इज वाई वी रेकमेंड सेरेमाइड्स सो मच, बिकॉज सेरेमाइड्स आर फॉर स्किन बैरियर बिल्डिंग. एंड आई हैव डन दिस ऑल्सो, मैंने ये भी किया है इन द पास्ट वेयर आई हैव ट्राइड वे टू मेनी स्किन केयर प्रोडक्ट्स एंड टू मेनी एक्सफोलियंट्स एट द सेम टाइम एंड डैमेज माई बैरियर एंड देन अ लॉट ऑफ इयर्स आई लिटरली वॉज जस्ट फिक्सिंग माई स्किन केयर बैरियर. सो डोंट डू दैट, डोंट यूज ओवर द काउंटर स्किन केयर अगर आपको नहीं समझ आता कि आपको कितना यूज करना चाहिए, बिकॉज दैट ऑल्सो हैज टू बी यूज्ड इन मॉडरेशन. बट एट द सेम टाइम व्हेन यू आर गोइंग टू अ डर्मेटोलॉजिस्ट एंड दे से दैट वी विल यूज अ केमिकल पील और इससे आपके एक्ने ठीक हो जाएंगे, नाउ हियर इज द कॉन्सेप्ट. ओके, एक्ने ठीक नहीं होते, एक्ने डीपली एक्सफोलिएट होके निकल जाते. व्हाट केमिकल पील्स बेसिकली डू इज कि वो ऊपर की स्किन का जो लेयर है वो तो निकाल ही देता है, जो डेड स्किन लेयर है, बट इट ऑल्सो गोज अ लिटिल ऑन द डीपर लेवल एंड रिमूव्स ऑल द क्लॉग्ड पोर्स और जितने भी बैक्टीरिया या कोई भी रीजन की वजह से आपको जो सुपरफिशियल रीजन की वजह से एक्ने हो रहा होगा ना, वो सारा कुछ वो डीप लेवल पे एक्सफोलिएट करके निकाल देता है. द मेजर रीजन व्हाई डॉक्टर्स रेकमेंड दिस इज बिकॉज डॉक्टर्स को एक्ने से ज्यादा ना एक्ने स्कारिंग का डर होता है, क्योंकि एक बार एक्ने बन गए दे लीव रियली रियली डीप स्कार्स. लाइक आप मेरी भी स्किन में देख सकते हो, आई एम गोना क्विकली जूम इनटू माय स्किन एंड शो यू ऑल व्हाट अ रियल जूम इन ऑफ माय स्किन लुक्स लाइक. नो फिल्टर, नो कलर करेक्शन, नो स्टूडियो लाइटिंग, मैं नेचुरल लाइटिंग में बैठी हूँ और आप देख सकते हो कि जो पिट्स है ना ये डीप एक्ने सिस्टिक एक्ने की वजह से बनते हैं. आप कुछ भी करा लो ये नहीं जाता. दिस इज द वन थिंग आई हैव लर्नड द हार्ड वे कि दीज डीप स्कार्स इज व्हाट डॉक्टर्स बेसिकली फियर एंड इसीलिए वो लोग आपको केमिकल पील बोलते हैं ताकि आपकी स्कारिंग फॉर्मेशन ना हो और आपको ऐसे डीप स्कार्स ना फॉर्म हो. तो ये बात तो एस्टैब्लिश हो जाती है कि केमिकल पील आपके स्किन के लिए, एक्ने प्रोन स्किन के लिए अच्छा है बिकॉज वो एक्ने को ट्रीट करेगा, बट इसको अच्छी जगह से कराना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बहुत ही रिनाउंड डॉक्टर से जिससे आपने दूसरे ट्रीटमेंट्स किए हैं या आप किसी को जानते हैं हु यू नो गेट्स देयर ट्रीटमेंट्स डन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर डॉक्टर. बिकॉज आई हैव डन केमिकल पील मल्टीपल टाइम्स इन माई लाइफ, आई हैव डन इट एज अ टीनेजर, आई हैव डन इट इन माई अडल्ट अर्ली 20s ऑल्सो, आई हैव डन इट नाउ ऑल्सो लास्ट ईयर, और मैंने अलग अलग डॉक्टर से करवाया है. एंड एक चीज इंपॉर्टेंट है कि इफ दे डोंट नो व्हाट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिड्स दे आर यूजिंग, आपकी स्किन जल सकती है. केमिकल पील से मुझे केमिकल बर्न्स हुए हैं फ्रॉम अ क्लिनिक एंड इट वॉज रियली बैड बिकॉज वो पूरा एरिया मेरी स्किन का इतना ज्यादा सेंसिटिव हो गया. बिकॉज एक बार आपकी स्किन जल गई तो वो जलने के बाद हाइपर पिगमेंटेशन छोड़ देती है, बिकॉज यू गेट इन्फ्लेमेशन इंड्यूस्ड हाइपर पिगमेंटेशन एंड वो हाइपर पिगमेंटेशन एक अलग त्रास बन जाएगा आपको डील करने के लिए. दैट डॉक्टर व्हेन आई वाज टेलिंग हर कि यू नो माय स्किन गॉट बर्नड विद अ केमिकल पील, उनका इमीडिएट सॉल्यूशन होना चाहिए टू गिव मी सेरेमाइड्स एंड टू गिव मी कूलिंग एजेंट्स एंड टू हेल्प माय स्किन रिकवर इन दैट एरिया एंड टू टेक द नेसेसरी मेजर्स कि अगली बार शी डज नॉट यूज एन एसिड जिससे वो यू नो वापस ऐसा कुछ हो. बट इफ योर डॉक्टर इज नॉट स्मार्ट इनफ टू डू दैट, वो वापस वही करेगा. वापस द सेकंड टाइम ऑल्सो दे डू, दे विल बी लाइक नहीं नहीं उधर बहुत लाइक लिटरली द मोस्ट स्टूपिड एक्सप्लेनेशन आई गॉट फ्रॉम दिस वेरी वेरी रिनाउंड डॉक्टर. दिस इज वन ऑफ द सेलिब्रिटी डॉक्टर्स जिसके पास मैं गई थी, बट ऑफकोर्स उनके असिस्टेंट्स ही करते हैं, दे डोंट डू इट देमसेल्व्स, बट इट वॉज वन ऑफ द सेलिब्रिटी क्लिनिक जहां मैं गई थी एंड दैट डॉक्टर टोल्ड मी कि उधर आपको बहुत ज्यादा एक्ने है इसीलिए उधर आपकी स्किन जल गई, विच इज द मोस्ट स्टूपिड थिंग एवर टू से. दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स. योर स्किन वेर एवर द बैरियर इज सेंसिटिव, वो एसिड की वजह से जलने के चांसेस हो सकते हैं, बट आफ्टर दैट दे शुड एटलीस्ट हैव द अंडरस्टैंडिंग कि यू नो यू हेल्प ट्रीट दैट बैरियर कंप्लीटली, स्पेस आउट द नेक्स्ट केमिकल पील ट्रीटमेंट एंड द नेक्स्ट टाइम यू यूज प्रोबेबली डोंट अप्लाई इन दैट एरिया, और इफ यू आर गोइंग टू गो इन दैट एरिया यूज अ रियली रियली माइल्ड केमिकल पील. तो ये बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि केमिकल पील्स कैन गिव यू केमिकल बर्न्स. व्हेन यू आर गोइंग फॉर अ केमिकल पील मेक श्योर दैट योर डॉक्टर नोज योर स्किन टाइप रियली वेल, नोज व्हाट दे आर यूजिंग, कितने कॉन्सेंट्रेशन का एसिड करे, आप पहली बार पील करवा रहे हो या आपने पहले कर रखा है, यू नो कि आपकी कौन सी स्किन की एरिया सेंसिटिव है, ये सारी चीजें उनको बताना बहुत ज्यादा जरूरी होता है सो दैट दे नो. इवन दो आई हैड एडुकेटेड माय डॉक्टर रियली वेल, दैट डॉक्टर वाज जस्ट नॉट इट. उसके बाद आई चेंज माय डॉक्टर एंड नेक्स्ट टाइम आई डिड इट विद माय अदर डॉक्टर, दैट इज द डॉक्टर श्वेत्स डॉक्टर हु आई करंटली ऑल्सो कंसल्ट. आई डिड इट विद हर एंड शी डिडंट इवन गो इन दैट एरिया बिकॉज वो एरिया में वैसे भी मुझे एक्ने नहीं होता, मुझे ये एरिया जलाता है एंड ये दिस इज द हाई पॉइंट्स ऑफ माय चीक एंड हियर आई डोंट गेट एक्ने एनीवे. सो शी जस्ट अवॉइडेड दिस एरिया एंड शी अप्लाइड द पील एवरीवेयर एल्स जहां पे मुझे एक्ने होता है. माय स्किन डिड रिकवर, द एक्ने डिड गेट ट्रीटेड एंड द स्कारिंग का इशू या स्केयर नहीं था उसकी वजह से. सो केमिकल पील इज हेल्पफुल बट गेटिंग इट डन फ्रॉम द राइट प्लेस इज एब्सोल्युटली इंपॉर्टेंट. द स्किन क्लिनिक दैट आई ट्रस्टेड विद माय केमिकल पील वाज डॉक्टर शेड्स स्किन एंड हेयर क्लिनिक. वो एक ही क्लिनिक है जहां मैं अभी भी अपने सारे स्किन ट्रीटमेंट्स के लिए जाती हूँ एंड दे हैव रियली गुड मशीन्स, रियली गुड डॉक्टर्स, वेरी
renowned. वहाँ के डॉक्टर्स आपकी बहुत अच्छे से हिस्ट्री टेकिंग करते हैं, आपका हर एक हिस्सा आपकी बॉडी का जानने की कोशिश करेंगे एंड देन ओनली दे विल गो अहेड विद द प्रोसीजर्स दैट दे सजेस्ट. यस इट गेट्स एक्सपेंसिव बट एब्सोल्युटली वर्थ इट. लाइक एब्सोल्युटली मैंने कितनी जगहों से कितने सारे ट्रीटमेंट्स किए. आई हैव गॉन टू द मोस्ट एक्सपेंसिव सेलिब्रिटी स्किन क्लिनिक्स, आई हैव गॉन टू रियली अफोर्डेबल स्किन क्लिनिक्स, बट आई 100% विल पुट माई मनी ऑलवेज एट डॉक्टर शीत क्लिनिक बिकॉज आई जस्ट ट्रस्ट दे आर डॉक्टर्स सो मच. डॉक्टर विंध्या वॉज माई ट्रीटिंग डॉक्टर ओवर देयर बट नाउ शी इज मूव्ड, बट आई स्टिल गो टू दैट क्लिनिक ओनली बिकॉज आई नो कि उनके जो प्रोटोकॉल्स है वो लोग वो फॉलो करते. दे हैव लाइक अ कपल ऑफ ब्रांचेस इन मुंबई. आई गो टू द जुहू ब्रांच बट देयर इज वन इन मरीन लाइंस ऑल्सो. दिस इज नॉट स्पॉन्सर्ड बाय देम बट दिस इज वॉट आई डू ऑन माई चैनल. के अगर मेरे साथ कुछ अच्छा होता है लाइक टू रिकमेंड टू यॉल, सो यॉल कैन ऑल्सो यूज दैट सजेशन इफ इन द फ्यूचर यू वॉन्ट इट. अगेन ऑन अ साइड नोट फॉर एक्ने एंड केमिकल पील, आई वुड ऑल्सो लाइक टू एड ओवर योर कि आप चाहे ऊपर से कुछ भी कर लो, एक चीज जो मैंने सीख ली है कि अगर आप अंदर से अपनी बॉडी को नहीं ठीक करोगे आपकी स्किन हमेशा खराब होती रहेगी. इन द फॉर्म ऑफ एक्ने तो जरूर होगी बिकॉज मोस्ट ऑफन देन नॉट पस फिल्ड सिस्टिक एक्ने आर ड्यू टू योर लाइफस्टाइल. सो हैविंग अ हेल्दी लाइफस्टाइल मींस रियली रियली कटिंग डाउन ऑन योर शुगर, योर सोडा, योर चिप्स, योर MSG, योर वेजिटेबल ऑयल और ये सारे जो पैकेज प्रोसेस्ड फूड्स हम खाते हैं और बाहर का जो इतना जंक हम खाते हैं. जंक से आई जेन्युइनली डोंट जस्ट मीन बर्गर्स एंड पिज्जास, आई बेसिकली मीन योर चिप्स एंड योर सोडा एंड योर शुगर एंड योर चॉकलेट्स एंड आइसक्रीम. ये सारा कुछ बंद कर दो, मतलब कम नहीं बंद कर दो कंप्लीटली और आप देखोगे आपकी स्किन यू ठीक हो जाएगी. जैसे मेरी स्किन लाइक पूरी जो क्लियर हुई है ना गाइज इन द लास्ट कपल ऑफ ईयर्स, इतने सारे डॉक्टर्स ने इतनी दवाइयां दी है, सब कुछ दिया, बट डॉक्टर शेड्स के डॉक्टर हैड ओनली टोल्ड मी कि इफ यू लूज वेट एंड इफ यू करेक्ट योर लाइफस्टाइल योर स्किन विल करेक्ट इटसेल्फ, योर हार्मोन्स विल स्लोली एंड स्टेडिली कम बैक ऑन ट्रैक, कम बैक एंड नॉर्मलाइज एंड वो धीरे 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 पूरी स्किन भी ठीक हो जाएगी. और अभी मुझे थोड़े एक दो ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, इट्स बिकॉज आई हैव चीटेड अ लिटिल बिट इन माय डाइट एंड वो इमीडिएटली फेस पे दिखता है यार. तो आई हैव आल्सो अंडरस्टूड कि करना ही नहीं, क्यों खाना है आइसक्रीम, ऐसे पैसा दो और अपना नुकसान कराओ, मुझे करना ही नहीं. आई डोंट वांट टू ईट आइसक्रीम एंड इट्स ओके टू ईट वंस अ मंथ बट अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन कंट्रोल योर क्रेविंग्स एंड ईट हेल्दी. घर का खाना खाओ जो मम्मी बना रहे वो खाना खाओ एंड जस्ट स्टिक टू दैट एंड योर स्किन विल बी बेटर. अपार्ट फ्रॉम दैट आई नो अ लॉट ऑफ पीपल से डेयरी उनको सूट नहीं करता है, लाइक मेरे लिए ग्लूटेन डज नॉट सूट मी, समथिंग आई हैव रिसेंटली डिस्कवर्ड दैट चावल और रोटी और ये सारे जो ग्लूटेन हैवी कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स वर इनफ्लेमिंग माय गट. आई डिड लूज अ लॉट ऑफ वेट रिसेंटली एंड मेजर रीजन इज दैट आई कट डाउन कार्ब्स अ लॉट फ्रॉम माय डाइट. मैंने अपने पूरे न्यूट्रिशन पे एक अलग वीडियो बनाया ऑन माय चैनल सो यू शुड चेक दैट आउट, बट कार्बोहाइड्रेट्स वर समथिंग दैट वर नॉट सूटिंग मी. ग्लूटेन इज समथिंग दैट पीपल आर सेंसिटिव टू, लॉट ऑफ इंडियंस आर सेंसिटिव टू ग्लूटेन एंड डोंट रियलाइज इट. सो यू कैन ट्राई कटिंग डाउन योर कार्ब्स एंड सीइंग इफ दैट्स अ रीजन फॉर योर एक्ने, और कट डाउन योर डेयरी एंड सी इफ दैट्स अ रीजन फॉर योर एक्ने. बट जेन्युइनली शुगर तो सभी इंसान को एक्ने देता है, शुगर इज अ पॉइजन इन जनरल, बट कार्ब्स एंड डेयरी भी काफी लोग होते हैं. लाइक मुझे पहले से लगता था कि मुझे डेयरी की वजह से एक्ने होता है तो मैंने पहले डेयरी कट डाउन किया था, बट डेयरी की वजह से मुझे एक्ने नहीं होता है. आई हैव ऑल्सो डिस्कवर्ड कि मैं कितना भी पनीर, घी, दूध, लस्सी ये सब मैं ले लूं, स्वीट नहीं सॉल्टेड लस्सी सारा कुछ वो सब मैं ले लूं चलेगा मेरे को, बट मुझे ग्लूटेन नहीं चलता है. सो दिस इज अ सेल्फ डिस्कवरी दैट यू हैव टू गो ऑन योर जर्नी टू डिस्कवर फॉर योर सेल्फ एंड अगेन जस्ट लर्निंग दैट more than expensive skin treatments you actually need to cut down the money you're spending on all this junk and take care of yourself and it'll fix your skin automatically. Second skin treatment that I've done is a body hair removal laser and laser treatment bahut famous ho gaya hai haal hi mein aur maine literally sabhi logo ko dekha hai karte hue to get laser hair removal done. Abhi pehle usko laser hair removal bulaya karte the log aur fir unhone usko rebrand kar diya hai to abhi usko bulate hai laser hair reduction because removal to koi bhi treatment कर नहीं सकता है. Nobody can say कि आप 6 सेशन लो आपके बाल हमेशा हमेशा के चले जाएंगे, ऐसा नहीं होता. एंड मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से तो मैं आपको बता सकती हूँ कि चले तो नहीं जाएंगे, इनफैक्ट आफ्टर द 6 सेशंस आर ओवर इफ यू डोंट डू मेंटेनेंस वो बाल वापस भी आएंगे, दुगनी तरीके से वापस आएंगे. सो बॉडी हेयर लेजर रिमूवल मैं किसी को भी रेकमेंड नहीं करती. गो फॉर योर ट्रेडिशनल वैक्सिंग शेविंग, यस यू हैव टू डू इट मल्टीपल टाइम्स अ मंथ एज पर योर हेयर ग्रोथ, बट डू इट. इतना 15-20 मिनट नहीं है क्या बाथरूम में स्पेंड करने के लिए या एक घंटा
ग्राउंड में जाके वैक्सीन कराने के लिए इतना टाइम आप अपने लिए निकाल सकते हो, दैट इज लिटरली ट्रीटमेंट फॉर योर सेल्फ जो कुछ नुकसान नहीं करेगा. नाउ द थिंग एंड माई कैच विद लेजर हेयर रिमूवल इज के यू नो दिस सेज पेन फ्री एंड पेन लेस एंड आई हैव ऑल्सो मेड अ वीडियो विद द ब्रांड दैट आई डिड माई लेजर हेयर रिमूवल एंड दैट वॉज अ कोलैबोरेशन बैक देन. दैट वॉज वन ऑफ द फर्स्ट स्किन ट्रीटमेंट्स आई एवर गॉट डन एज अ टीनेजर एंड आई वॉज वेरी एक्साइटेड बिकॉज मुझे ना इन जनरल बाल बहुत कम आते हैं मेरी बॉडी पे. लाइक 3 weeks नॉट शेव्ड यू वॉन्ट सी अ सिंगल हेयर. आई इन जनरल डोंट गेट दैट मच हेयर नॉट ऑन माई हेड नॉट ऑन माई बॉडी. आई डोंट गेट दैट मच हेयर इन जनरल. सो आई वॉज लाइक अरे मुझे तो ये लेजर से बहुत मस्त रिजल्ट आएगा. आई विल नॉट गेट माई हेयर बैक ओनली आई विल हैव रियली गुड रिजल्ट बट और मुझे जो लोग आके वो कर भी रहे थे वो ट्रीटमेंट टेक्नीशियन शी वॉज ऑल्सो सिंग अरे मैडम आपका तो पूरा ही चला जाएगा एंड ऑल दैट. आई हैड डन इन माई बिकिनी एरिया ऑल्सो. नाउ माई लेग्स वॉट हैपेंड बेसिकली एक बार पूरा लेजर हो गया मैंने 6 sittings करवा लिए. वो 6 sittings के बाद फॉर अ गुड 1.5 months बिल्कुल बाल नहीं आए और उसके बाद जब आने लगे ना इट केम इन पैचेस. सो यू विल स्टिल एंड अप रोलिंग अ रेजर ओवर योर लेग्स बिकॉज आफ्टर लेजर हेयर रिमूवल यू कांट गो फॉर वैक्सिंग यू हैव टू यूज अ रेजर. तो आपको जो पैचेस में बाल आएंगे ना आप उस पे करते रहोगे और धीरे धीरे जब आप रेजर घुमा ही रहे हो आफ्टर अ ईयर यू विल हैव ऑल योर हेयर ग्रोथ बैक. सो दैट्स व्हाई दे से दैट दे नीड टू डू मेंटेनेंस व्हिच ऑनेस्टली आई डोंट वांट टू डू. लाइक यू नो आई डिडंट डू मेंटेनेंस एट ऑल क्योंकि मुझे इतने कम बाल आ रहे थे कि फिर आई वाज लाइक क्यों मैं पैसा खर्चा करके मैं मेंटेनेंस कर रहा हूं. मैं एक ही साथ ही मतलब मैं रेजर ही यूज करूंगी. इन टुडेज डेट एंड एज इफ आई हैव टाइम लाइक वंस इन 6 months आई गो टू द सैलून एंड गेट अ नाइस वैक्स. वैक्सिंग कराने के एकदम क्लीन एज अ चकाचक वाला फीलिंग आता है. सो आई गेट अ वैक्स इन 6 months बट मेजरली आई यूज अ रेजर बिकॉज मैं ट्रैवल इतना करती हूँ. सो व्हेन एवर बिफोर अ हॉलीडे आई नीड टू जस्ट यू नो गेट रिड ऑफ एक्सेसिव हेयर आई डू इट. फर्स्टली तो आई ऑल्सो फील दिस इज एब्सोल्युटली ऑप्शनल. अगर आपको बाल नहीं निकालने यू वांट टू लिव विद योर बॉडी हेयर प्लीज डू. यू कैन लिव विद योर बॉडी हेयर एब्सोल्युटली ऑप्शनल है ये ट्रीटमेंट बट मेजरली मुझे बिकिनी एरिया में तो ओ माई गॉड. फर्स्टली whoever says laser is painless has not really done laser, okay? As the sessions go on, they increase the intensity of the laser probe and they make it stronger so that, you know, the strength is stronger of the laser and the effect is longer. It pains so much. Oh my God, my jaan nikli hai when they've done bikini laser on my 4th, 5th, and 6th sessions. It's been so painful. Like bikini waxing could never cause that much pain. I've gotten a bikini wax before and I do get bikini waxes very often but a bikini wax ka pain is nothing in compared to your 6th session of your laser hair removal when you get a bikini laser hair removal. So please think thoroughly before you put a laser probe down there. Because pehla session is a makkhan jayega na. You'll feel like are ye kya tha, this is so easy, and then as the sessions go on the pain will keep on increasing and then when that happens you'll regret it. So don't do that down there if you're not sure of your pain threshold kyunki bahut jalta hai, literally jalta hai. It's very very painful and I personally body laser hair removal reduction do not recommend. Not Sara approved. I think aapko abhi bhi traditional methods hi use karna chahiye for your waxing shaving. Even epilators, I've seen like that Braun ka epilator, I use that for my face. These are fine, you know, electric tools are fine. Even Braun I think has a laser machine ghar ke liye. Jo bhi aap ghar pe kar sakte ho I think yehi better rahega because आपको क्लिनिक क्यों जाना है खाली फुकट. एंड लेजर मतलब क्या, दे आर एक्सपोजिंग योर बॉडी टू ऑल दीज एक्स्ट्रा रेडिएशन. यू डोंट वांट टू एक्सपोज योर बॉडी टू रेडिएशन व्हेन यू डोंट गेट अ परमानेंट क्योर आउट ऑफ इट. इट्स नॉट रियली गोना हेल्प यू इन द लॉन्ग रन. इट्स समथिंग यू हैव टू कीप डूइंग एंड व्हाई कीप डूइंग इट, यू नो. सो दैट्स माय होल पॉइंट व्हिच इज व्हाई पर्सनली फॉर मी आई नो पीपल विल स्टिल कंटिन्यू टू डू इट एंड यू कैन यू नो यू डू यू. आई एम मेकिंग दिस वीडियो ओनली टू शेयर माय पर्सनल एक्सपीरियंसेस एंड दिस इज अ सारा अप्रूव्ड सारा डिसअप्रूव्ड काइंड ऑफ वीडियो. यू continue to do whatever suits you. The third treatment I've done is one of my favorites. ये treatment मैं सबसे ज़्यादा कराती हूँ. मुझे बहुत अच्छा लगता है ये treatment. इसका downtime भी नहीं है. Downtime means any time after the treatment that you have to sit at home and you can't go out or expose yourself to the sun or you know put makeup या ऐसा कुछ, तो उसको downtime बोलते हैं. कोई भी invasive procedure के बाद you have a downtime mostly of 1 to 2 weeks क्योंकि उन लोग puncture करते हैं आपकी skin को. So you need to let your skin heal from it and you have to stay indoors. But my favorite treatment to do is a tri-beam laser. It happens at the Dr. Shade's clinic and mera favorite hai. So this is a laser basically for pigmentation, okay? And it helps so nicely. Like it really adds that glow to your skin. Jabhi bhi aap log mujhe bolte ho sara your skin is glowing, glowing, glowing. Meri skin naturally bhi bahut zyada glow karti hai. It's because of the like literally right now I just have sunscreen on my face and there's this natural kind of shine and health
healthiness to my face, and it's because I get my tri-beam done very regularly. I go at least once in 2 months for my tri-beam. It's not something that you have to maintain. ऐसा नहीं है लेजर हेयर रिमूवल के जैसा आप नहीं कराओगे तो कुछ प्रॉब्लम होगी, आप नहीं भी करोगे तो चलेगा. बट बिकॉज आई गो ऑन हॉलीडेज वेरी ऑफन, और फिर यू नो अभी भी मैं कोसमुई से बर्न्स लेके आई, तो मेरे नेक पे ना स्किन बर्न्स है, इन पैचेस माय स्किन इज बर्न्ट. सो टू इवन आउट स्किन कॉम्प्लेक्शन, स्किन टोन, इट हेल्प्स सो ब्यूटिफुली. लाइक अगर आपने मेरे हाथ एंडमिन्स के बाद देखे थे, आई विल पॉप अ पिक्चर ओवर हियर. मैं पूरी जल के आई थी एंडमिन्स से, मेरा पूरा हाथ ऐसा जल चुका था, पैर पूरे जल चुके थे. अगर मैंने उसको वैसे ही अनट्रीटेड छोड़ दिया होता सिर्फ सनस्क्रीन के भरोसे या कोई सीरम के भरोसे, उसको जब माने लग जाते ठीक होने के लिए. सो आई हैड टू गो एंड गेट ट्राइबीम डन. आई गॉट 6 सेशंस ऑन माय हैंड्स एंड 6 सेशंस ऑन माय लेग्स एंड कंप्लीटली इवेंड आउट माय स्किन टोन. ऑफ कोर्स वो लोग अलग अलग सेटिंग पे रखते हैं, द डॉक्टर्स एंड टेक्नीशियंस एट डॉक्टर शेड्स आर जस्ट सो एक्सपीरियंस एंड सो गुड. उनको पता है कि कौन सी सेटिंग पे रखना है फॉर सच बैड बर्न्स एंड फॉर सच बैड पिगमेंटेशन. ऑफ कोर्स फेस पे वो लोग सेम सेटिंग नहीं करते. यू कैन इवन गेट इट डन ऑन योर लिप्स इफ यू हैव लिप पिगमेंटेशन. आई हैव डन इट एवरीवेयर. आई हैव डन इट ऑन माय लिप्स, ऑन माय फेस, ऑन माय नेक, ऑन माय आर्म्स, ऑन माय लेग्स. एट दिस पॉइंट आई हैव डन ट्राइबीम एवरीवेयर एंड इट्स अ वेरी वेरी सेफ लेजर. इसमें बिल्कुल डाउन टाइम नहीं. आप ट्राइबीम के बाद यू जस्ट हैव टू अप्लाई सनस्क्रीन, यू कैन डू योर मेकअप, यू कैन लिव योर लाइफ नॉर्मली, नो डाउन टाइम व्हाटसोएवर. एंड इट हेल्प्स अ लॉट विद पिगमेंटेशन. इफ यू हैव एक्ने मार्क्स, इफ यू हैव रियली डीप पिगमेंटेशन जो बहुत स्टबर्न है और ऐसा लग रहा है कि आपने बहुत सारे सीरम्स ट्राई कर लिए, बहुत कुछ कर लिया, आपका स्किन केयर रूटीन भी है, सब कुछ है, बट फिर भी आपका पिगमेंटेशन नहीं जा रहा है, पिगमेंटेशन इज अ बिग कंसर्न फॉर यू. सो ब्यूटिफुल लेजर फॉर पिगमेंटेशन, इट हेल्प्स सो नाइसली एंड वेरी वेल रिसर्च. लाइक अगर आप ट्राइबीम के बारे में पढ़ोगे भी ऑनलाइन, इट्स अ वेरी सेफ लेजर टू यूज. सो विच इज वाई आई हैव यूज्ड इट, नॉट जस्ट नाउ, आई हैव बीन यूजिंग इट फॉर 3 years नाउ एंड हाईली रिकमेंड. इट्स अ वेरी वेरी गुड सेफ प्रोसीजर दैट दे डू एट द डॉक्टर शेड्स क्लिनिक. चुम्मा, लाइक दैट इज माय फेवरेट. लाइक आज तक, नाउ दैट आई हैव अ हेल्दी लाइफस्टाइल एंड एवरीथिंग, आई एम नॉट ऑन एनी मेडिसिंस अल्हम्दुलिल्लाह, आई डोंट टेक एनीथिंग फॉर माय एक्ने, नथिंग. मैं सिर्फ अच्छे से खा रही हूँ, पी रही हूँ, अपनी जिंदगी नॉर्मली जी रही हूँ जिससे मुझे एक्ने ना हो. एंड इफ आई गो फॉर अ वेकेशन एंड आई फील लाइक अरे अब ऐसे सनबर्न हो गया या कुछ, और यू नो इफ आई नीड अ पिक मी अप, लाइक अ पिक मी अप लेजर, और टू जस्ट डू समथिंग ऐसा चुल मच के कुछ करके आते, आई गो एंड गेट ट्राइबीम डन फॉर माई फेस एंड कम. सो इट्स जस्ट अ नाइस ट्रीटमेंट, यू विल फील गुड, your skin will get a nice healthy glow. A lot of people, a lot of celebrities do it before their movie promotions, a lot of people do it before their holidays, taki wo holiday glow aa jaye aapki face pe. So it's nice to do aise sab time pe. Now the fourth skin treatment I've done is the one I regret the most. Ispe bhi maine YouTube video banaya tha at length jab main pehli baar usko karane gayi thi, and it was traumatic. Do watch, okay, not to do, to watch. It was very traumatic. Sab log comments mein bol rahe the ki I have never seen something so invasive before, and honestly there are many invasive treatments on the market. सब लोग वीडियो नहीं बना के डाल रहे तो आपको पता नहीं चल रहा है, बट आई हैव डन इट. सो आई वांटेड टू शेयर माय एक्सपीरियंस, क्योंकि वो फर्स्ट के बाद ना मैंने कभी भी आगे का व्लॉग किया नहीं और कभी भी आगे का आपको कुछ बताया नहीं. सो द ट्रीटमेंट्स नेम इज सबसेशन रेडियो फ्रीक्वेंसी एंड इट वॉज डन विद CO2 लेजर. सो दैट्स अ फ्रैक्शनल लेजर, तो ये अलग लेजर मशीन है, सबसेशन रेडियो फ्रीक्वेंसी इज अ डिफरेंट ट्रीटमेंट. अब ये दो ट्रीटमेंट जब आप कंबाइन करो, ये किया गया था एक्ने स्कार्स के लिए, जो डीप पिट्स आपको मैंने अभी जूम करके दिखाए थे वीडियो में, those deep pits ke liye I had done this subsession RF and radio frequency. Now in this what they do exactly is that they puncture, make a hole over here, they go with one thick needle, radio frequency needle, and break all the scar tissue inside. Wo aapko ekdam hi numb kar denge pehle anesthesia deke, to aapko bilkul kuch bhi feel nahi hoga and it's not painful at all. Wo dekhne mein painful lagta hai but bilkul bhi aapko pain nahi hota hai. Wo har ek scar tissue ko na puncture karte hai and they just even out, like the basic agenda is to even out all the scar tissue on both sides, jahan jahan aapko acne scarring hai. So they go in and they do that, and then additionally they also put PRP in your skin. So PRP is basically taken from your own blood, and they derive the plasma from your own blood, and protein rich plasma is the full form of PRP. usko dalne se aapki skin aapke blood aur aapki cells ki madad se fatafat regenerate hoti hai, so you have a good healthy glow aur collagen formation hoga, to aapki skin ekdam even out ho jayegi. So basically kya kar rahe hai wo log, scar tissue tod rahe hai, fir PRP दे रहे, तो जो नया बनता है स्किन वो एकदम इवेंड आउट रहेगा, एंड दैट्स द होल एजेंडा ऑफ डूइंग इट. और उसके बाद दे डिड CO2 फ्रैक्शनल लेजर जो ऊपर से होता है, और वो लेजर इज फॉर द सुपरफिशियल स्कारिंग एंड द सुपरफिशियल जो डेम्स एंड यू नो जो ऊपर खबड़ हो रखा है वो सबको इवन आउट करने के लिए दे डू अ CO2 फ्रैक्शनल लेजर. सो दिस इज अ 3-step प्रोसीजर दैट आई डिड फॉर माय डीपर एक्ने स्कार्स. मेरा सबसे बड़ा कॉन्फिडेंस इशू हमेशा एक्ने रहा है, एंड आई रियली रियली वांटेड टू गेट रिड
rid of my acne scars. And doctor ne mujhe pehle se bola tha ki nothing will completely remove. They will only go 50% or 60%. There will be still 40% scars remaining. So that's something that's still on my face. It's very much there. And you know, I was informed about it, but I still went ahead with this part because mujhe karana tha. Mujhe bahut man tha ki meri skin bhi, you know, even ho. Jaise logo ki skin ekdam even hoti hai, especially ki jab main makeup lagati hu, mujhe aisa lagta hai ki makeup, you know, sits on my skin, especially in those pits. It sits inside those pits and meri even nahi lagti, jaise glass skin or clean skin jaise internet pe dikhti hai, meri waisi nahi dikhti, because you know I've had acne as a teenager aur abhi mere paas ye sare nishan hai mere face pe. Aur mujhe to chalo trollers to chhodo, mujhe personally ye insecurity thi. To I felt like I could get it done, I have the money, I'll do it. Now see, it was something I did. Maine 4 sessions karaye the uske aur ek hafte tak down time rehte, ek hafte tak aapki face bahut swollen rehti hai aur swelling pura utarne ke baad aap makeup laga sakte ho and aap apna skin care wagera normally kar sakte ho. Jo CO2 fractional laser tha, the second half of the treatment, that leaves a sort of chap on your face. It has some amount of like shadow leaving on your face aur wo shadow jo hai usko bahut time lagta hai jaane, almost a month it took for my CO2 laser ke nishan jaane ke liye. To maine ye baat doctor ko batai to he said ki agli baar se hum CO2 fractional laser nahi karenge, hum sirf subsession RF karenge. So I said okay, because subsession RF ka jo swelling hai, jo jo bhi procedure karte hai, wo sara swelling 3-4 din mein chala jata hai, and then I can get back to work, because applying makeup, making videos and coming online is my job. So I really wanted to make sure that I come back to it faster and I can't be at home for 1 month with my skin down. Now after doing 4 treatments, I feel like mere acne scars jo hai kuch bas, you know, 30-40% theek hue, but I developed a certain sort of complication that I started noticing in myself after these procedures. And now this is something you all must have not noticed. Ya agar aapne notice bhi kiya hoga, aapko aisa lag raha hoga ki mere paas pehle se ye the. So whenever I smile, you must notice that I get a dent over here in my face. Ab ye na bahut deep level pe treatment hota hai, ye aapki skin ke bahut deep jaake scar tissue ko break karta hai. To isliye the chances of that scar tissue not remodeling properly is high, and that unfortunately happened with me. Jab maine skin treatments karaya, 2 sessions ke baad I started noticing dents in my face, like literal dents. I will pop a photo over here. This is when I first realized it. Jab maine apne rental tour ka home tour kiya tha, I saw this photo and I was like, something is wrong with my face. Jab main hasti thi to mujhe aisa dent nahi aata tha mere cheeks mein. I noticed that and I was like, wow, when did this start happening? I, you know, started looking at my older photos and I did always have a little bit of a depression over here, like dimples 2 mujhe aate the. Ek thoda higher cheek pe dimple aata hai aur ek mujhe idhar bhi aata tha. Idhar ek aata hai aur ek idhar aata hai. So it's a very normal thing in my muscle structure of the face, but itna deep kabhi nahi tha. So I did my research and I showed the doctor, and the doctor said itna likely nahi hai ki iski wajah se hua hoga, but when I saw online, kaafi logo ko ho chuka hai subsession RF ki wajah se aisa dents and collagen collection. Basically kya hota hai, agar scar tissue evenly break down nahi hota hai na, ya fir agar aapka jo new collagen hai wo evenly form nahi ho raha hai, to jahan jahan form hua hai wo aapki skin ekdam fully si lagti hai, aur jahan nahi form hua hai wahan aisa depression jaisa dikhne lagta hai. So that unevenness is possible and that can happen. Since I got 4 treatments done, initially meri skin kaafi inflamed aur kaafi uneven thi, like mujhe itna zyada bother ho raha tha ki I stopped doing the treatments completely. Then I went back to Dr. Vindhya, and when I showed her, she suggested we go khud se, like haath se, and just break the scar tissue jo wo cheez ko depress kar raha tha, and then she relieved the pressure in that particular area and just gave me growth factor in that area. So it was like ek treatment karane ke liye mujhe dusra treatment kara ke depression uska theek karna pada, like wo jo dents aur khadde ho gaye the mere face mein, that I had to go pinpoint doctor ke sath, and like I was so scared. Maine doctor ko bola please don't do it, like I don't want any more invasive treatment in my skin, mujhe kuch bhi nahi karana, mujhe chalega ab ye khaddon ke sath main jee lungi apni zindagi. But she was like, just trust me, I will go haath se and I will do it, ekdam patli needle se. And she just went in that depression, broke the scar tissue over there, because jo hua was that area ka scar tissue was holding it down over there, so wo khadda zyada dikh ke aa raha tha. So she broke it ekdam particularly pinpoint way mein, aur fir udhar she gave me growth factor, so wo wapas collagen se form hua, and then the appearance reduced. So she did that twice for me, and overall my tribeam to continued, and then I lost a lot of weight. So once I lost my body fat, mera face fat bhi kaafi had tak gaya hai. To jab face fat gaya, then my face has now alhamdulillah restructured. So now like I'm so happy with my face now when I smile, because my smile was my
फेवरेट फीचर. सो आई वॉज फीलिंग सो बैड कि ये एक्ने मार्क्स ठीक कराने के चक्कर में मेरी स्माइल खराब हो गई, बिकॉज आई जस्ट लव स्माइलिंग एंड जस्ट एक्सप्रेसिंग. और मैं इतनी एक्सप्रेसिव हूँ एज अ पर्सन, एंड वो खड्डे ही मुझे दिखते रहते. लाइक अमित जितनी बार मेरी फोटो लेता था, आई विल पॉप लाइक इवन द कियारा अडवाणी शूट, उसमें इतना ज्यादा विजिबल था, बिकॉज आई हैड जस्ट कम बैक, एक हफ्ता ही हुआ था मेरे ट्रीटमेंट को, एंड आई हैड डन द कियारा अडवाणी वाला शूट, एंड इतना ज्यादा विजिबल था उस पर. आई वॉज फीलिंग वेरी वेरी बैड, सो आई वॉज वेरी लाइक अंडर कॉन्फिडेंट ड्यूरिंग माई शूट्स इन दैट पीरियड. मैंने कभी किसी को बताया नहीं, आई डिडंट शेयर इट ऑनलाइन ऑल्सो, बट देन आई डेल्ट विद इट विद डॉक्टर विंध्या. इस बात को भी 2 साल हो गए, सो आई हैव डेल्ट विद इट, आई हैव लॉस्ट वेट, सो नाउ माई स्किन इज लाइक, नाउ इफ आई जूम इन एंड आई शो यू एंड आई स्माइल, देयर इज नो डिप्रेशन, देयर इज नो खड्डा, द ओनली खड्डाज आर माई डिम्पल्स, एंड या दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, लाइक दैट स्लाइट डिप्रेशन माई स्किन यूज टू नॉर्मली ऑल्सो हैव, और ये तो एक्ने आ रहा है इसलिए ये एलिवेटेड है थोड़ा ये स्किन, बट दिस इज व्हाट माई स्किन इज नाउ आफ्टर ऑल दीज स्किन ट्रीटमेंट्स, दिस इज व्हाट माई स्किन लुक्स लाइक. स्किन इज स्किन, इवॉल्व होती रहेगी, समथिंग और द अदर इज गोना कीप हैपनिंग टू योर स्किन, यू विल एज, यू विल गेट एक्ने, यू विल गेट फाइन लाइंस. वन थिंग आई हैव लर्नड इज के सेलिब्रिटीज का ये सब देख के प्लीज ऐसा मत सोचो कि आपके पास जो पैसा आएगा आप भी ये सब कराओगे और आपकी स्किन ठीक हो जाएगी, क्योंकि मैं ऐसा सोचा करती थी. आई वॉज अ मिडिल क्लास नॉर्मल गर्ल हु एस्पायर्ड टू बी वेर आई एम टूडे फाइनेंशियली ऑफकोर्स, बट ऑल्सो वॉन्टेड टू डू ऑल ऑफ दिस थिंग्स, यू नो, ऑनलाइन देख देख के, सब लोगों का देख के. एक चीज मैंने सीख ली, अंदर से अपने आप को ठीक करो, देर इज नो नीड टू गेट एनी स्किन ट्रीटमेंट डन. हैव अ स्किन केयर रूटीन सिंपल जो आप अफोर्ड कर सकते हो, जो आप रेगुलरली खरीद के लगा सकते हो. Apply that on your face. Trusted brands, just trust brands, and you know, follow recommendations from creators that you trust. Follow that. Follow your skincare routine religiously. Take care of what you're eating. Bas utna karo. That is more than enough. Skin treatment se jitna acha hota hai, utna nuksan hone ke bhi chances hai. Like every skin treatment I told you had a pro, had a con, had a pro, had a con. So that's the biggest learning and biggest lesson that we get. Ke ek baar aapki skin ko haath laga diya na, kuch bhi 100% guarantee nahi ki wo theek karke chhodega. Usme kuch na kuch pros cons हो सकते हैं, या तो आपको वापस वापस कराना पड़ेगा या एक चीज कराने के लिए दूसरी चीज फिक्स करानी पड़ेगी. उससे अच्छा मत ही कराओ. लाइक द ओनली ट्रीटमेंट आई हैव डन जिसमें मैं खुश हूं और उसमें ऐसा कुछ भी नुकसान नहीं हुआ है इस ट्राइबीम, बिकॉज दैट लेजर इज ओनली फॉर पिगमेंटेशन, सेफेस्ट थिंग टू डू फॉर योर स्किन. सो आई पर्सनली लव दैट ओनली. ऑफकोर्स दैट इज ऑल्सो डॉक्टर्स रिकमेंडेड, तो आप अगर डॉक्टर के पास जाओगे एंड पूछोगे कि मुझे ये करके दो, इफ दे हैव द मशीनरी दे विल डू इट फॉर यू. बट या दैट बीइंग सेड, आई स्पोक फॉर रियली लॉन्ग. I feel like I want to share this with you all कब से, बट मैं रुकी थी अपने सारे experiences को अच्छे से jot down करके आप लोगों के साथ share करूँ, तो कुछ भी partial information नहीं देना. Let me know in the comments अगर आप लोग ने कभी भी कोई भी skin treatment कराया है, what has your experience with that skin treatment been, and आपकी skin कैसे react की, and what has really really worked for you, has skincare worked for you, has eating healthy worked for you, or has a dermatological skin treatment worked for you. I also want to really really put it out there that I am not shaming any dermatologist with my video. Dermats are very well trained and studied and researched experts. वो लोगों को पता होता है आपकी स्किन के लिए क्या जरूरी है और आपको वो उसी लिए रेकमेंड करते हैं क्योंकि आपने उनके पास एक कंसर्न लेके गए हो. तो आई ऑल्सो वेंट विद ऑल दीज कंसर्न, सो द डर्मैट्स रेकमेंडेड ऑल दीज थिंग्स टू मी, एंड वो लोग ने जो जो रेकमेंड किया वो बराबर ही रेकमेंड किया है, बट क्योंकि सबकी स्किन अलग वे में रिएक्ट कर सकती है. लाइक अ स्किन कैन गेट बर्न ड्यू टू अ केमिकल पील, अ सब्सेशन RF कैन कॉज रीमॉडलिंग इश्यूज, ये सब हो सकता है, इट इज पॉसिबल. सो दिस आर लाइक प्रोज एंड कॉन्स, बट दैट इज नॉट मीन अ डर्मैट इज नॉट स्किल्ड इनफ टू डू इट. एवरीबॉडी इज स्किल्ड टू डू व्हाट दे आर डूइंग. सारे डर्मैट्स जिनके पास मैं गई थी, दे आर ऑल वेरी वेल रिकग्नाइज्ड, वेरी वेल एक्नॉलेज्ड, और सारी ही ट्रीटमेंट मैंने अच्छी जगहों से ही कराए हैं. सो इवन देन ऑल ऑफ दिस कैन हैपन टू यू, इट्स जस्ट नॉर्मल, यू नो, फॉर दिस टू हैपन. स्किन ट्रीटमेंट्स कराने से पहले 2 बार सोचना, सिर्फ आपको ऐसा लगेगा कि अरे सेलिब्रिटी फेशियल कराने से आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है. एंड पार्लर वाले फेशियल तो बिल्कुल भी नहीं कराना, बाप रे, दोस पार्लर वाला, लाइक आई हैव नेवर डन दोस क्लीनअप्स इन माय लाइफ, बट आई वॉच दोस वीडियोस एंड इट लिटरली गिव्स मी अ नाइटमेयर, बिकॉज दोस आर लाइक समटाइम्स दोस पार्लर आंटीज कैन यूज ब्लीच ऑन योर स्किन, एंड ब्लीच विल डैमेज योर स्किन बैरियर फॉर एवर. यूज स्किन केयर दैट इज ट्रस्टेड, अवेलेबल ऑन द मार्केट बाय ब्रांड्स दैट वी रिकग्नाइज एंड वी यूज ऑन आवर सेल्स. ओके, इफ आई एम यूजिंग इट ऑन माई स्किन ओनली, देन आई एम रिकमेंडिंग इट टू यू. आई लव यू गाइज सो मच, आई होप यू ऑल एंजॉयड दिस वीडियो. इफ यू डोंट फॉरगेट अ बिग thumbs up. 40 Sasko Show goes to Deora. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video Sasko Show, you know what to do. Hit the subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad and join us for my next video Sara Squad. I'll see you guys very soon. Another video. Bye guys. Love you. Mwah.